तो भाई अब सकते हैं कि आज अपने मिनी पिकअप पर जो हमने साइनबोर्ड की मदद से बनाया न्यू है, तो ये 4 बॉक्स लादने वाले हैं। तो और भाइयों का कमेंट आया था कि आप अपने मशीन में क्या लगाते हैं कि आपका आवाज़ साफ़ आता है। तो आज हम बताने वाले हैं कि हम अपने मशीन में तो आपको दिखा दें कि हम अपने मशीन में ये मोनो एम्पलीफायर लगाते हैं। इसकी वजह से हमारा आवाज़ जो है साफ़ आता है। तो आइए अपने मिनी पिकअप पर ये सारा सिस्टम लाते हैं। तो आज हम अपने बॉक्स का कनेक्शन सीरीज में करने वाले हैं। तो आइए आपको कनेक्शन कर दिखाते हैं। तो सीरीज में करने के लिए इसमें रेड जो है उसको ब्लैक में जोड़ देते हैं, दे सकते हैं। इसको इसमें जोड़ देंगे तो ये सीरीज में हो जाएगा। तो सीरीज में करने का कंडीशन ये है कि आपका आवाज़ साफ आएगा। तो गाइस आप देख सकते हैं कि हम आपको मशीन का कैसा दिखाते हैं। तो ब्लूटूथ में से यहाँ से ब्लूटूथ में से एक पिन जो बनाए हुए हैं ब्लूटूथ में से मशीन में कनेक्ट कर देंगे। तो ये हमारा मशीन से ब्लूटूथ में कनेक्ट हो जाता है। तो हम 2 मशीन लाद रहे हैं। तो आपको बता दें कि हमारा एक मशीन 8 इंच का स्पीकर बजा सकता है। तो बहुत भाई कमेंट आया था कि भाई आपका मशीन कितना तक लोड ले सकता है। तो आज का सारा सिस्टम ये जनरेटर से होने वाला है। तो उसमें हमने बैटरी लगाया हुआ है। तो आइए आपको सारा साउंड टेस्टिंग कराते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं। तो अब हम आपको साउंड टेस्टिंग करा कर दिखाएंगे। ये 4 बेस है और ये 2 मशीन है और यहाँ पर मैंने जनरेटर बनाया हुआ है। तो आइए आपको साउंड टेस्टिंग कराते हैं। नमस्ते बहनों और भाइयों, बड़े ही कम शब्दों में आपको सुनाना चाहता हूँ उस साल का लोकप्रिय गीत ये आशिक हूँ मैं, कातिल भी हूँ, सबके दिलों में शामिल भी हूँ।